أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبع سبيل من أناب إلي صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله حمد و صلاة کے بعد 22 جماعت الثانی امیر المومنین خلیفۃ المسلمین اور یہ غور کرنے والے لفظ ہیں کہ افضل البشر بعد الانبیاء خلیفہ اول بلا فصل حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم وصال ہے۔ دنیا کے اندر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہر معاملے میں قائد اور لیڈر ہوتے ہیں، جن کا درجہ ہمیشہ امامت کا رہتا ہے، جو لوگ دنیا کے اندر ہمیشہ مقتدا اور پیشوا کی حیثیت سے جانے اور پہچانے جاتے ہیں۔ اور دو قسم کی دنیا کے اندر قیادتیں ہوتی ہیں، ایک قیادت ہوتی ہے سیاسی، انقلابی، ملی، قومی، ایک قیادت ہوتی ہے روحانی، ایک قیادت ہوتی ہے فکری، ایک قیادت ہوتی ہے اس طرح کی کہ بندہ کچھ کر جائے اور لوگ اس کے پیچھے پیچھے چلیں تو ان کی نہ تربیت ہوتی رہے، وہ یقین کامل کی دولت بانٹتا رہے اس کو دیکھنے والے، پڑھنے والے، سننے والے، جب بھی اس کے قریب جائیں ان کے اندر کو ذوق ہی بیدار ہو، جب بھی اس کو سنیں، اس کو دیکھیں تو ان کی طبیعت میں کوئی نیا نکھار ہی پیدا ہو۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت کا عجیب رنگ ہے کہ اگر ملی، قومی، عالمی قیادت والے ان کے پیچھے چلیں گے تو انہیں بھی بڑی خیرات ملے گی۔ وہ دلیر لیڈر، وہ دلیر رہنما کہ جنہوں نے منکرین زکوٰۃ کے معاملے میں اور عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے یہاں تک اعلان کر دیا کہ بھئی یہ کام میں ضرور کروں گا، چاہے میں مدینہ شریف میں اکیلا رہ جاؤں مدینہ منورہ میں اور جنگل کے درندے آ کے میری بوٹیاں نوچ کے لے جائیں، تو پھر بھی قیادت چونکہ میرے ذمے ہیں تو میں سب کچھ قربان کر کے بھی دین متین کا تحفظ کروں گا۔ یہ ہے ان کی وہ قیادت جس کے پیچھے پھر لوگ چلے۔ لیکن ایک تو یہ تاریخ ہے کہ ایک مضبوط اعصاب والے قائد، اور ایک تاریخ یہ ہے بڑے بڑے لوگوں کو دنیا میں وفادار کہا گیا، بڑے بڑے لوگوں کو عاشق کہا گیا، بڑے بڑے لوگوں کو کہا گیا کہ یہ فنا ہیں اپنے محبوب کی محبت میں، بڑے بڑے لوگوں کو کہا گیا کہ ان سے بڑھ کے ادب والا کوئی نہیں۔ لیکن تاریخ لکھنے والے اور قوموں کے حالات قلم بند کرنے والے اور لوگوں کو ادب کا، عشق کا، وفا کا پیغام دینے والے جب بھی قلم اٹھاتے ہیں نا اور وفا کی وہ حد تک جانے لگتے ہیں تو انہیں سب سے پہلے جو نام نظر آتا ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق کا ہے۔ وفا بھی ختم ہے، ادب بھی ختم ہے، عشق بھی ختم ہے۔ کوئی دنیا کی تاریخ جس میں ادب لکھا جائے گا وہ محتاج رہے گی کہ اسے خیرات صرف حضرت صدیق اکبر کے دروازے سے ملے گی۔ وفاداری ہو، ادب ہو، عشق ہو، جانساری ہو، یہ لوگ بڑا کچھ دیکھ داکھ کے چلتے ہیں۔ لیکن اقبال جیسے لوگ کہنے لگے، وہ کہنے لگے جس بندے نے ختم کر دی ہے نا بات، ختم بس کر دی کہ اس سے آگے ہماری کائنات ختم ہو جاتی ہے، بس وہ جناب صدیق اکبر کی ذات۔ انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ ہماری دنیا شروع بھی مدینے والے محبوب کے قدموں سے ہوتی ہے اور ختم بھی مدینے والے محبوب کے قدموں میں۔ صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول اور بس، ختم ہو گئی بات۔ تو
हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला नू की ज़िंदगी को पढ़ना, उनके अहवाल को जानना, अदब वाले लोगों के लिए, इश्क वाले लोगों के लिए, इत्तेबा वाले लोगों के लिए, सैयद आलम मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम चलने वाले लोगों के लिए बड़ा ही ज़रूरी है। वो जितनी देर तक हज़रत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला नू को पढ़ेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, उतनी देर तक पता नहीं चलेगा कि हुज़ूर का अदब कैसे करना है, हुज़ूर की इत्तेबा कैसे करनी और महबूब से मोहब्बत कैसे करनी। ये ज़रूरी काम है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया सूरह लुकमान के अंदर, फरमाया वत्तबिक सबील मन अनाबा इलैया, फरमाया कि उसके रास्ते पे चलो, उसकी राह पे चलो जो मेरी तरफ रुजू लाया है, जिसने मेरी तरफ रुजू किया उसके पीछे चलो। अलामा सैयद महमूद अलूसी रहमतुल्लाह अलैह साहिब तफ़सीर रूहुल मानी फरमाते हैं कि ये आयत तब नाजिल हुई थी जब जनाब सिद्दीक अकबर ने कलमा पढ़ा था। आदमी जिस लेवल का होता है उसकी दोस्तियां भी उसी तरह की होती हैं, और जब कोई बड़ा आदमी किसी दीनी इस्लामी रूहानी जिंदगी को अपनाता है तो उसके पीछे चलने वाले भी वो जिंदगी अपना लेते हैं। इसीलिए कहा गया कि लोग अपने सरदारों के मजहब पे होते हैं। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला उन्होंने कलमा पढ़ा तो साहिब तफ़सीर रूहुल मानी इरशाद फरमाते हैं कि ये बड़े गहरे दोस्त थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक के, जो ताजर थे ना बड़े बड़े मक्के के, चूँकि जनाब सिद्दीक अकबर भी ताजर थे, जो ताजर सारे दोस्त थे हज़रत सिद्दीक अकबर के। कौन कौन? हज़रत सैयदना अब्दुर्रहमान इबन औफ रदी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रदी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह तआला, ये सारे लोग हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु के दोस्त थे। हजरत सईद बिन जैद रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये सारे लोग ताजर थे। तो जब पता चला ना कि एक बड़े ताजर ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने कलमा पढ़ लिया है तो ये खबर जंगल की आग की तरह फैल गई, हर आदमी तक बात पहुंच गई, हर शख्स ने इस बात को सुन लिया। अब वो सारे लोग तस्दीक करने के लिए कि यार बड़ा स्याना बंदा है, बड़ा समझदार आदमी है, ताजरों में इसका बड़ा नाम है, कारोबारी लोग इसे बड़े करीब से जानते हैं, तो वो तस्दीक करने के लिए सारे लोग जनाब सिद्दीक अकबर के पास आए। हजरत सिद्दीक अकबर से तस्दीक इस तरह की सुनी, इस तरह की तस्दीक सुनी, इस तरह की तस्दीक सुनी कि फिर सारे ही मदीने वाले महबूब का कलमा पढ़ गए, हुजूर का कलमा पढ़ गए, बस तस्दीक करने आए, तस्दीक करने आए हुजूर से। और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला तेरिया वेख के अदावा ते मैं मुरीद ही हो गई। फिर वो सारे हुजूर सैयद आलम आए थे तस्दीक करने, सौदा लेने के लिए बाजार गए हम, पर हाथ उसके बिके जिसके खरीदार गए हम। तो वो ना हुजूर की गुलामी में आ गए। तो समझ लें इस बात को और इस पर गौर कर लें कि नबी पाक अलैहिस्सलाम के इस गुलाम का ये हाल है कि ये कलमा पढ़े तो मक्के के बड़े बड़े ताजरों में इनकलाब बरपा कर दें। इतना असर हुआ बाकी लोगों पे कि वो तस्दीक करने आए थे, तस्दीक करने, और ऐसी तस्दीक उन्होंने की, ऐसी तस्दीक की कि फिर सारी जिंदगी मदीने वाले महबूब के गुण गा के गुजार दी, सारी जिंदगी हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला उन्होंने अपनी मुकद्दस ज़िंदगी के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में वक्त गुजारा। आप मुख्तलिफ मकामात पर कुरान मजीद को देखेंगे तो हज़रत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला उन्हों की मुख्तलिफ शाने आपको कुरान हकीम में नज़र आएंगी। अल्लाह करीम ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया सूरह बकरा में कि अल्लज़ीन युन्फिकून अमवालहुम बिल्लैलि वन्नहार सिर्रम व अलानिया, फरमाया कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के रस्ते में खर्च करते हैं एलानिया भी और छुपा कर भी। और वो किस तरह खर्च करते हैं? रात को भी खर्च करते हैं और दिन को भी खर्च करते हैं, एलानिया भी छुपा के भी, दिन को भी रात को भी। तो या अल्लाह मिलेगा क्या? फरमाया फलहुम अजरहुम इंद रब्बिहिम, उनका अजर उनके रब के पास है, वो अल्लाह के पास है और राज है, उनका अजर उनके रब के पास है, उन पर ना कोई खौफ होगा ना वो गमगीन होंगे। ये वो लोग हैं जो रात को भी खर्च करते हैं, दिन को भी खर्च करते हैं, एलानियां भी खर्च करते हैं, छुपा के भी खर्च करते हैं। तफसीर रूहुल मानी ही को आप देख लें तो अलामा सैयद महमूद अलूसी उंदलसी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत सिद्दीक अकबर का एक दफ़ा खर्च तो हमेशा करते रहते थे,
एक दफा इरादा बन गया। इस आयत के शान नजूल में लिखते हैं, एक दफा इरादा बन गया कि मैंने 40,000 दिनार खर्च करने अल्लाह की बारगाह, और करने इस तरह है कि दिन को भी खर्च करने, और अगर कोई आदमी रात को लेना चाहे तो उसे ये ना महसूस हो कि ये तो सिर्फ उजाले में देने वाले हैं, अगर कोई रात की तन्हाई में लेने आएगा तो उसे भी देंगे, खर्च करेंगे अल्लाह के रास्ते में। और 10,000 दिनार, 40,000 कुल देने थे, 10 खर्च किए दिन को, 10 खर्च किए रात को, 10 उस वक्त खर्च किए जब सारी दुनिया ऐलान होता है ना चंदे का तो सारे दे रहे होते हैं, 10 उस वक्त खर्च कर दिया 10,000 दिनार, और फिर 10 छुपा के खर्च किया, 10 छुपा के भी खर्च किया, यानी उस वक्त बीच मजमे के भी देना बाजों का बेहतर होता है कि दूसरों को भी रगबत होती है, क्योंकि एक बंदा अगर कहीं खर्च करता है तो फिर दूसरे भी देख के खर्च करते हैं, तो जब सब दे रहे थे तब भी दिया, और जब कोई नहीं दे रहा था तो तब भी दिया, और दिन को भी दिया और रात को भी दिया, तो रब करीब ने फिर इसका जिक्र कुरान मजीद में फरमा दिया। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की हयात मुबारक को आप पढ़ें, उस पर आप गौर करें, एक मकाम नहीं दर्जनों मकामात आपको ऐसे मिलेंगे। इसी तरह इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह तफसीर कबीर में फरमाते हैं कि ये जो आयत है ना, इन्नल लजीन कालू रब्बुनल्लाहु सुम्मस्तकामु ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, बेशक वो लोग जिन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह है फिर वो उस पर कायम हो गए, तो इन पर फरिश्ते उतरते हैं, और फरिश्ते क्या कहते हैं, अल्लाह तखाफु वला तहज़नु, खबरदार खौफ न करो, गम न खाओ, वअबशिरु बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून, और खुश हो जाओ उस जन्नत पर, तुम्हें खुशखबरी देने आए हैं उस जन्नत की जिसका रब ने तुम्हारे साथ वादा किया है। तो इमाम राजी कहते हैं ये जो कहा ना कि वो लोग जिन्होंने कहा अल्लाह हमारा रब है फिर वो डट गए, फिर उन पर फरिश्ते उतरे और फरिश्ते खुशखबरी देने के लिए उतरे, फरमाया ये भी हजरत अबू बकर सिद्दीक की शान में नाजिल हुई है। इसलिए हजरत सिद्दीक अकबर ने उस वक्त कलमा पढ़ा था जब कोई और कलमा नहीं पढ़ता था, पहले मुसलमान हजरत सिद्दीक अकबर आजाद मर्दों में से पहले मुसलमान, आपने कलमा पढ़ा, रश देख के तो भाई आम जगह पर भी बड़े लोग आ जाते हैं, लेकिन तन्हाइयों में, इब्तदा में, बिल्कुल शुरू में जिस हस्ती ने सिर्फ जलवा वद्दुहा देखा, आज लोग बड़े जमहूरियत पसंद हैं कि सारी दुनिया जिधर जाएगी हमने उधर जाना है, जिधर रश ज्यादा होगा उस वक्त हम चलेंगे, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु उस वक्त कलमा पढ़ा जब इस्लाम पर तन्हाइयां थी, गुर्बतों का दौर था, उन्होंने ये नहीं देखा कि सारी दुनिया किधर है, उन्होंने ये देखा कि मेरे महबूब की रजा किधर है, और फिर उस पर उन्होंने तकलीफें बर्दाश्त की, तकलीफें प्लेट में रख के नहीं गुलामी मिल जाया करती, तकलीफें बर्दाश्त की, मार भी खाई, माल भी दिया, तकलीफ भी सही, ताने भी सहे, बातें भी सुनी, कबीले के अंदर से भी मुखालफत हुई, बाहर से भी मुखालफत हुई, वो डटे रहे, तो रब फरमाते जब ये डट गए ना तो फिर मैंने भी इनकी मदद के लिए फरिश्ते नाजिल कर दिए, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें कोई लावारस नहीं छोड़ा, फिर इनकी मदद अल्लाह ने अपने फजल से फरमाई। तो हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु की मुकद्दस हयात मुबारक, उस पर बेशुमार फजाइल में आपको अहादीस मिलेंगी, बेशुमार आपको आयात बयीनात मिलेंगी। समझने की चीज ये है कि उनकी जिंदगी को देखा जाए, पढ़ा जाए, मैंने बड़ा गौर किया है, जितना को मेरा महदूद सा मुताला है, जितना को मैं फहम और इल्म रखता हूँ, मैंने बड़ा गौर किया है और बड़ी बारीकी से किया है, और उनकी ज़िंदगी के शब रोज़ को बार बार पढ़ा है, और वो जितने पेचो ताब हैं हिजरत से लेकर बदर तक और बदर से लेकर फतेह मक्का तक, हर मैदान, हर जगह, हर कूचा, हर नगर, तो एक ही बात समझ में आई है कि जिस तरह परवाना चिराग के गिर्द घूम के ज़िंदगी गुजार देता है, घूम के ज़िंदगी गुजार देता है, रोशनी जहाँ नज़र आती है तो परवाना साथ ही नज़र आता है, कहीं और दिखाई देता ही नहीं, इसी तरह मेरे प्यारे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नबुव्वत की रोशनी के गिर्द
जो परवाना दीवाना वार हमें नज़र आते हैं उनका नाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक है। हुजूर की रज़ा को पा लेना, हुजूर क्या चाहते हैं उस चाहत के मुताबिक कोशिश करना। जिसने मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ अदावत रखी उसके साथ अदावत रखना, उसे अपना दुश्मन जानना। जिसके साथ मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी का रिश्ता हो गया, जो हुजूर का वफादार हो गया, उसके साथ दस्ते शफ़क़त फेरना, उससे प्यार करना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाया कि मेरी उम्मत पर सबसे ज़्यादा नरमी करने वाले अबू बकर सिद्दीक हैं। उसके साथ मोहब्बत करना, उसके साथ प्यार करना, अपनी ज़ाहरी ज़िंदगी को, अपने वजूद को, अपनी ख्वाहिशात को, अपनी औलाद को, अपने ताल्लुक़ को, सब को पीछे रख के सबसे आगे अपने महबूब की ज़ात को रखना। ये कमाल सिर्फ हज़रत सिद्दीक़ अकबर ही को हासिल है। लोग अमल करते हैं पर मज़ेदार नहीं करते, चल पड़ते हैं पर पूरा नहीं चलते, रिश्ता बनाते हैं पर सोचते हैं कि इतना ही काफ़ी है, इतनी ज़्यादा वफा और इतनी ज़्यादा पीछे चलने की क्या ज़रूरत है। लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला ने जो रिश्ते बनाए, फिर वो रिश्ते निभाए, फिर उन्होंने हुजूर की उस ग़ुलामी को निभा के दिखाया। कलमा पढ़ा, हमारे एक बुज़ुर्ग फरमाया करते थे अबू बकर ने दोस्ती लगाई थी मक्के में और जवान कराई बदर ओहद खंदक में, और फरमाते हैं साथ निभाई है कब्र में भी। पानी परम ना सुहेलियाँ ते रंगा रंग कड़े, ओ भाई असी ते भरिया उसका जानिए जिसका तोड़ चढ़े। और बड़ी एहतियात के साथ, बड़ी एहतियात के साथ, बड़ी एहतियात के साथ। अगर उन्होंने कभी मशवरा भी दिया ना, एक जंग के मौके पे हुजूर ने मशवरा मांगा तो अर्ज की हुजूर आप जैसे हुक्म करेंगे हम वैसे ही हाजिर हैं। अगर कभी मशवरा मांगा भी तो उन्होंने बड़ा मोहतात होके बड़ी एहतियात से, कुछ ज़्यादा राय नहीं, इसलिए कि जिससे पर एतमाद ज़्यादा होता है उसकी जिम्मेदारी भी ज़्यादा होती, जिससे मोहब्बत ज़्यादा की जाती है उसकी ड्यूटी भी ज़्यादा होती। सब सैया रल पानी नू चलिया, कोई कोई मुड़ सी पार के, तो जिन्होंने पार के सिर ते चाया वो कदम रखन डर डर के। उन्हें पता था मुझ पर एतमाद ज़्यादा है, तो उनकी जिम्मेदारियाँ, उसका उन्हें एहसास, वो हर हर जगह, हर हर जगह। यार बात को समझो ना, अगर मदीने में कुछ जनाजा है तो अबू बकर सिद्दीक उसमें भी पहले नज़र आते हैं। अगर मरीज़ की इयादत करनी है तो सिद्दीक अकबर उसमें भी पहले नज़र आते हैं। अगर किसी जगह किसी गरीब की मिस्कीन की खिदमत करनी है तो सिद्दीक अकबर वहाँ भी पहले नज़र आते हैं। और मेरे मदीने वाले महबूब नमाज़ पढ़ाने के लिए खड़े होते हैं तो साफ में भी पहले नज़र आते हैं। उन्हें पता था कि जिन्होंने पार के सिर ते चाया और कदम रखन डर डर के, बड़ी ड्यूटी की, बड़ी ड्यूटी, आखिर दिन तक ड्यूटी की और खोल के की। और हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के विसाले ज़ाहरी के बाद भी हुजूर के दीन से, हुजूर की औलाद से, हुजूर के सहाबा से, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मिशन से उन्होंने वफादारी वाली ड्यूटी की। अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु को जब नूर वाले कफन में लोग तदफीन के लिए उठा रहे थे और जब उनकी उस वसीयत पर अमल किया जा रहा था कि मुझे ना फौरन ना मेरी कब्र खोदना हुजूर के साथ, पहले पूछ लेना, पहले गवाही ले लेना, पहले और लै सजना असा तोड़ नहीं पाई, असा जान दिती राह तेरे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला उन्होंने अपनी ज़िंदगी वफादारी वाली गुजारी। दुआ करें हमने भी जहाँ लगाई है ना हमारी निभ जाए, हमारा ना किसी जगह कोई ऐसा मामला ना बन जाए, हम ना निभाने के काबिल हो जाएँ, कुछ ऐसा ना हो जाए कि जिसमें मामला तकलीफ वाला हो, हम ना तय कर जाएँ। बड़ी बड़ी आंधियाँ आती हैं, बड़े बड़े तूफान उठते हैं, बड़े बड़े धूप छाँवों के मामलात होते हैं। दुआ करो कि जहाँ जहाँ हम पर एतमाद किया जाता है, प्यार किया जाता है, हम उसे निभा सके। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम के इस ग़ुलाम ने ड्यूटी इस तरतीब से दी कि मिश्कात में हदीस है, ज़रा अंदाज देखिएगा इस रवायत का, उनकी नेकियां किस तरह गिनी जाएं। यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की अज़मत शुरू कहाँ से की जाए, उस अज़मत के लिए उनवान कहाँ बांधा जाए,
उनकी ज़िंदगी का कौन सा पहलू है जिसका तज़करा छेड़ा जाए और उनकी वफा का ज़िक्र किया जाए, उनकी इत्तेबा का ज़िक्र किया जाए, उनकी ग़ुलामी का ज़िक्र किया जाए, उनके फ़ना फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने का ज़िक्र किया जाए, कहाँ से बात शुरू की जाए। मैंने तफ़सीर रूहुल बयान देख रहा था, यानी कुछ बातें ऐसी हैं कि ये मौका नहीं था यार, यहाँ ये वाली बातें तो नहीं ना होती। यानी अम्मा जब लाड से पुत्र से बात करती है तो रूटीन में करती है ना, घर में बैठे कितना प्यारा है मेरा बेटा, मेरा पुत्र बड़ा बीबा है, वो घर में लाड से बात करती है। जब वो सफ़र पे इंसान जा रहा हो या कोई एमरजेंसी हालात हो तो उस मौके पर लाड की बातें नहीं होती, उस मौके पर बड़ी मीठी, बड़ी सुस्ता, बड़ी अलग थलग बातें नहीं होती। अल्लामा इस्माइल लकी रहमतुल्लाह अलैह तफ़सीर रूहुल बयान के अंदर फरमाते हैं कि जंगे बदर के अंदर ना हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साहिबजादे, वो पहले भी आपने सुना हुआ है, बड़ी मारूफ बात है कि वो काफिरों की तरफ से आए थे लड़ने के लिए, अभी कलमा नहीं पढ़ते थे, बाद में अल्लाह ने तौफीक दी वो भी मुसलमान हो गए। वो काफिरों की तरफ से जब आए उन्होंने ललकारा ना, ललकारा उन्होंने, तो हज़रत सिद्दीक अकबर ने ना जल्दी से तलवार उठाई और उठने लगे, कहा या रसूल अल्लाह मुझे इजाज़त दें मैं इसकी गर्दन काट के लाऊं। तो हुज़ूर ने फरमाया अबू बकर आप बैठ जाइए। हुज़ूर वो ललकार रहे, इस तरह वालिद को गुस्सा ज्यादा नहीं होता बच्चे की किसी गलती पर, तो कहा हुज़ूर मैंने जाना है अभी इसकी गर्दन काट के लाता हूँ। फरमाया अबू बकर बैठ जाइए। हजरत सिद्दीक अकबर की तबीयत के अंदर जब हुज़ूर ने वो जलाल देखा और ख्याल देखा कि अब तो ये जाना ही चाह रहे हैं, तो हुज़ूर ने फिर क्या अंदाज इख्तियार किया, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अबू बकर बैठ जा, तेरी अभी बड़ी जरूरत है। फरमाया तेरी वजह से अभी हमने बड़े नफे उठाने। और फिर हुज़ूर ने फरमाया अबू बकर जिस तरह मेरे लिए मेरी आंखें और मेरे कान है ना, जिस तरह मेरे लिए मेरी आंखें और मेरे कान है, इसी तरह अबू बकर तू भी मेरे लिए यही हैसियत रखता है। जिस तरह बंदा आंखों से देखता है कानों से सुनता है, अल्लाह करे आपको समझ आए, आंखों से देखता है और कानों से सुनता है, फरमाया अबू बकर तू मेरे लिए इसी तरह ही है, गोया मैं तेरी सूरत में ही तो दुनिया को देखता हूँ। तो इश्क में, प्यार में, वारफ्तगी में जो अल्लाह ताला ने एजाज़ उन्हें अता फरमाया, वो हमें सिखा गए कि हुज़ूर की मोहब्बत में जीना कैसा है, इस मोहब्बत को निभाना कैसे है, और इसके अंदर तादम आखिरी किस तरह करके वक्त गुजारना है। बस शर्त यह है कि सीखें, उनसे सीखें। जिन्होंने आज तक फैसला नहीं ना किया कि वो क्या हैं, वो दीनदार हैं कि दुनियादार हैं, वो शहरी तो हो के जीना चाहते हैं कि देहात के कल्चर में बसना चाहते हैं, वो तरीकत के राह के मुसाफर हैं कि वो कोई सियासत, जिन्होंने आज तक फैसला नहीं ना किया, तो जो फैसला नहीं कर सके वो नतीजा कब हासिल करेंगे। हम फैसला नहीं कर पाते सारी ज़िंदगी, हमें पता ही नहीं होता दरअसल हम क्या हैं। बस ज़िंदगी में जिन लोगों ने फैसला कर लिया हुआ है ना कि हम क्या हैं, हम दरवेश हैं, फ़कीर हैं, सूफ़ी हैं, हम दुनियादार हैं, हम मालो दौलत वाले हैं, हम सखी हैं, हम मुत्तकी परहेज़गार हैं, इबादत क्या हैं, हम जिन्होंने फ़ैसला कर लिया है ना, फिर उनका सफ़र भी शुरू हो गया, उनका सफ़र भी शुरू हो गया। जब सफ़र शुरू हो जाए तो फिर कभी ना कभी मंजिल भी आ ही जाया करती है, लेकिन उन्होंने अभी तक फ़ैसला ही नहीं किया तो वो किस किस तरह करके मंजिल तक पहुँचेंगे। दुआ ये है कि अल्लाह ताला हमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के तरीक़ों पर चलने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमें उनके रस्तों का मुसाफिर बनाए, उनकी वफादारी, उनका इश्क, उनकी ग़ुलामी के अल्लाह हमें खैरात अता फरमाए। आखिर दावा या अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।